चालू करो, बोलो आप दम से। ग्वालियर स्टेशन पे प्लेटफार्म नंबर 1 पे मैया का मंदिर बना है। वहाँ ये क्या नाम है इसका? मुत्तू मियाँ इसने पेशाब करी है मंदिर के अंदर। और ये तोड़ के चले गए हैं यहाँ पे, ये तुलसी माता के यहाँ पर टॉयलेट करके गए हैं। और ये स्टेशन पे माता मैया का मंदिर बना है। हाँ बोलो। हाँ, ये मंदिर तोड़ दिया है और वो हमको मारा है और पैसा वहाँ छिड़ा के ले गया है। मारपीट करी है, मारपीट करी है, बोलो ना मारपीट नहीं करी है। हाँ, वो हमारी मारपीट करी है और पैसे छिड़ा के ले गया है। लोगों ने बोला बूढ़े तुम्हारी माँ चुदवा दो, दंगा करवा दो, ऐसा बोलता है।